एक कफ सिरप की वजह से 14 बच्चों की जान चली गई। एमपी के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में प्रवीण सोनी नाम के डॉक्टर ने कोल्ड ड्रिफ नाम का सिरप प्रेस्क्राइब किया था, जिसको पीने के बाद बच्चों की किडनी लीवर दोनों फेल हो गए और उनकी डेथ हो गई। दरअसल इस सिरप में था डाइथिलीन ग्लाइकोल नाम का टॉक्सिक केमिकल, जो कि ह्यूमन यूज के लिए है ही नहीं। और इसी केमिकल की वजह से पिछले कुछ सालों में गाम्बिया और उज्बेकिस्तान में कई बच्चों की मौत हो चुकी है। तो फिर इस हादसे के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? जिसने इस दवाई को प्रेस्क्राइब किया है वो, या फिर जिसने इस दवाई को बनाया है, या फिर वो ड्रग इंस्पेक्टर जिन्होंने इस दवाई को प्रॉपर इंस्पेक्ट नहीं किया?